दो परिंदे एक पुराने और ऊंचे दरख्त में रहते थे जो जंगल के एक खामोश कोने में अपनी जिंदगी गुजारते थे। वो दोनों काफी अरसे से साथ रहते। नर परिंदा मादा परिंदा से बेपनाह मोहब्बत करता था, इतनी कि अक्सर वो खुद को भूल जाता सिर्फ उसे खुश रखने में। वो उसके लिए मीठे दाने लाया करता, खूबसूरत गीत गुनगुनाता और कभी उसे तन्हा महसूस नहीं होने देता। लेकिन मादा परिंदा के दिल में शक पैदा होने लगा। वो जालिम नहीं थी, सिर्फ बेचैन थी। उसने सोचा वो इतना मेहरबान है, लेकिन क्या पता उसका दिल में कोई और हो। वक्त के साथ साथ छोटी छोटी बातों पे झगड़े होने लगे। मुझे लगता है तुम मुझसे पहले जैसा मोहब्बत नहीं करते। और वो थके हुए आंखों से कहता, अगर मैं तुमसे मोहब्बत ना करता तो हर दिन तुम्हारे साथ क्यों रहता। फिर एक सर्दी भरी दोपहर उसके दिल का शक बढ़ने लगा। मुझे सच जानना है, उसने सख्ती से कहा। कल सुबह सूरज निकलने से पहले हम दोनों इसी दरख्त के नीचे मिलेंगे। जो पहले पहुंचेगा उसकी मोहब्बत ज्यादा है। नर परिंदा रुक गया, फिर हल्के से मुस्कुराया और कहा, ठीक है, अगर इससे तुम्हें यकीन आएगा तो मुझे मंजूर है। शाम को मादा परिंदा वापस अपने घोंसले में चली गई, इरादे के साथ कि वो सुबह जल्दी उठेगी। लेकिन नर परिंदा वहीं बैठा रहा, चुपचाप सूरज को पहाड़ियों के पीछे छुपते हुए देखता रहा। उसने धीरे से कहा, क्या पता मैं सो गया और देर से उठा। क्या पता वो मुझसे पहले आएगी और समझती कि मुझे फर्क नहीं पड़ा। नहीं, मैं यही पूरी रात रहूंगा ताकि उसके दिल में कभी शक ना रहे। ठंडी हवा चलने लगी। ये सर्दी का आखिरी चरण था और मौसम भी निहायत ही ठंडी थी। मगर वो परिंदा हिलता भी नहीं। अपनी छोटी सी जिस्म को समेटकर उसने अपने आप को गर्म रखने की कोशिश की। उसके पर कांप रहे थे, आंखों से पानी भी आ गया, लेकिन उसका दिल मजबूत था। पूरी रात सिर्फ उसके बारे में सोचता रहा। वो मुझे यहाँ देखेगी सुबह और उसे आखिर समझ आएगा कि मैं उससे कितना मोहब्बत करता हूँ। उधर मादा परिंदा भी सो नहीं पाई, बार बार सितारे देखती रही। मैं जल्दी जाऊंगी, उसने सोचा। वो मुझे वहां इंतजार करता हुआ देखेगा और समझा कि मैं भी उससे कितना प्यार करती हूँ। जब आसमान हल्के से नीले होने लगी, वो उड़ी और दरख्त के पास आई। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। इधर उधर देखा, वो नहीं था। उसके पर धीमे हो गए। वो नहीं आया, उसने सोचा। दिल एक पल के लिए डूब गया। फिर वो शाख पर बैठ गई। शायद उसे मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं था। शायद मैं सही थी। उसने धीरे से कहा, फिर भी मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, चाहे तुम नहीं आए। लेकिन कुछ ठीक नहीं लग रहा था। चंद लम्हे गुजर गए। सूरज की रोशनी जमीन पर फैल गई। फिर अचानक उसने नीचे देखा। दरख्त के नीचे बर्फ के हल्के से पर्दे में कुछ छुपा हुआ था। एक छोटी सी शक्ल, बेजान, खामोश। वो नीचे उतरी और जैसे ही उतरी उसकी सांस रुक गई। वो था, उसका जिस्म दर्द के नीचे लिपटा हुआ था, पर जम गया था। पंख सूखी हुई, आंखें बंद हमेशा के लिए। नहीं, नहीं, नहीं हो सकता। वो उसकी तरफ दौड़ी, उसे अपने पंखों से गर्म करने लगी। आंसू बर्फ की तरह गिरती रही, लेकिन वो जा चुका था। फिर उसने देखा, उसके पास कुछ पड़ा था, एक छोटी सी फूल की पंखुड़ी, वही जो उसने कभी कभी उसे लाया करता था। और उसके साथ उसका एक पर प्यार से मोजा हुआ था, पंखुड़ी के साथ लगा हुआ। कुछ लिखा तो नहीं, लेकिन सब कुछ कह गया। मैं कभी गया नहीं, मैं पूरी रात यहाँ पर सिर्फ इसलिए नहीं कि तुम्हें यकीन दिलाना था, बल्कि इसीलिए मैं चाहता था कि तुम कभी शक न करो। वो उसे अपने से लगा तो रोती रही, तुम बेवकूफ, दिन रात भर यहाँ ठंडी में बैठा रहा, सिर्फ कुछ साबित करने के लिए जो मुझे पहले से समझना चाहिए था। मुझे तुम्हारे मोहब्बत को कभी आजमाना नहीं चाहिए था। उसकी आवाज ठंडी हवाओं में गूंजती रही। दर्द, अफसोस और टूटा हुआ दिल। एक दिल जो असल में मोहब्बत करता है
ہر وقت اپنی بات نہیں کرتا، وہ صرف رہتا ہے، برداشت کرتا ہے اور دیتا ہے۔ لیکن اگر ہم بار بار اس پر شک کر لے تو ایک دن صرف ایک یاد رہ جاتی ہے جہاں کبھی ایک روح تھی۔ شک کرنے سے پہلے بھروسہ کر لو، کیونکہ کبھی کبھی جب ہمیں کسی کی خاموش محبت کا پتہ چلتا ہے تب تک وہ دوبارہ سنائی نہیں دیتی۔